Hello everyone, welcome back to my channel Learn with Garima Sani. So today we will start class 4th chapter Neha's alarm clock. Okay, so let's start. Narrator: ring ring ring, off goes the alarm clock at 6 in the morning. Neha makes a face and covering her ears with a pillow snuggles under the warm blanket, but she knows she has to get up, she mutters to herself. तो इसमें नैरेटर मतलब जिसने ये चैप्टर बनाया उसको हम नैरेटर कहते हैं। तो इसमें क्या है, अलार्म क्लॉक रिंग रिंग कर रही है और गोज़ दी अलार्म क्लॉक, और जो अलार्म क्लॉक रिंग रिंग करने के बाद बंद हो जाती है एट 6 in the morning। ठीक है। नेहा मेक्स अ फेस एंड कवरिंग हर ईयर्स विद ए पिलो। नेहा मतलब एक अजीब सा फेस बनाती है और अपना जो फेस है उसे अपने पिलो मतलब तकिए से कवर कर लेती है अपने ईयर्स वगैरह को, ताकि उसे अलार्म क्लॉक की आवाज़ ना आए। स्नगल्स अंडर दी वार्म ब्लैंकेट, और उसके ब्लैंकेट को ओढ़कर अपने ऊपर फिर से सोने की कोशिश करती है। बट शी नो शी हैज़ टू गेट अप, लेकिन उसे पता होता है कि उसे तो जल्दी उठना है सुबह। शी मटर्स सिम्टम, लेकिन फिर भी वो आलस दिखाती है। फिर नेहा क्या बोलती है यहाँ पे, दिस अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग्स एट 6 एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड। ये जो अलार्म क्लॉक है ये हमेशा 6 o'clock पे मतलब बजने लगती है, रिंग रिंग करने लगती है और मुझे उठना पड़ता है सुबह को। इट इज़ सो अनफेयर, लेकिन मुझे ये अच्छा नहीं लगता। ओ हाउ आई वुड लव टू स्लीप ए लिटिल लॉन्गर इन द मॉर्निंग। मुझे इतना पसंद है कि मैं मॉर्निंग में और ज़्यादा देर तक सोऊं। आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट हिज जॉब समटाइम्स। वो नेहा सोचती है कि काश ऐसा होता कि ये जो क्लॉक है वो अब कभी कभी अपनी जॉब भूल जाया करा करे, मतलब रिंग ना करा करे सुबह में। नैरेटर: समथिंग फॉल्स, नेहा स्माइल्स। तो जो क्लॉक होती है वो तो गिर जाती है और नेहा खुश हो जाती है। नेहा: ओह माई क्लॉक हैज़ फॉलन। इसका मतलब क्या है, वाओ मेरी क्लॉक गिर चुकी है, मतलब नीचे गिर गई। हाउ हैप्पी आई एम, मैं कितनी खुश हूँ। टुमारो आई कैन गेट अप लेट, और वो सोचती है कि मैं कल लेट उठूँगी। नैरेटर: नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नो अलार्म। और जब अगली सुबह होती है तो वहाँ पे अलार्म क्लॉक नहीं बजती है। सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स, और जो नेहा होती है वो सोती ही रहती है। द स्मॉल चिरी बर्ड्स, जो बर्ड्स होती है स्मॉल, विच कम टू द विंडो स्टिल एवरी मॉर्निंग फाइंड नेहा स्टिल स्लीपिंग। और वो देखती हैं कि अभी तक नेहा सो रही है। बर्ड्स क्या कहती हैं फिर, वेकअप डियर वेकअप फास्ट। वो कहती हैं वेकअप जल्दी उठो। और फिर नैरेटर क्या बोलता है, नेहा गेट्स अप विद ए स्टार्ट। नेहा फिर उठ जाती है। नेहा: ओ नो, इफ़ इट्स नॉट द अलार्म क्लॉक इट दीज बर्ड्स, वाई डोंट दे लीव मी अलोन। अब वो सोचती है कि ये तो अब अलार्म क्लॉक नहीं है, ये चिड़िया मुझे आगे यहाँ पे परेशान कर रही हैं। नैरेटर: even this wish of Neha's comes true. The next morning there is not only no alarm clock, there are no birds either, but there is some else who does not want her to miss the school bus. Can you guess who it is? The bright sun, the big bright sun. He fills Neha's room with a warm smile. तो उसका क्या मीन्स है, जो ये नैरेटर है वो ये भी विश उसकी पूरी कर देता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब होती है तो अलार्म क्लॉक भी नहीं होती और बर्ड्स भी नहीं होती, लेकिन एक और होता है। कौन होता है वो आप जान सकते हो, वो होता है एक ब्राइट सन, मतलब बड़ा सन, जो नेहा की स्कूल बस मिस नहीं करवाना चाहता। और वो नेहा का जो रूम होता है उसे एकदम रोशनी से एकदम भर देता है। फिर नेहा क्या बोलती है, ओह माई आईज, नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप, वाई कांट ही लेट मी बी। अब वो अपनी आइज़ को देखती है, ओ माई आइज़, नाउ इट्स सन वेकिंग मी अप, अब मुझे सन उठा रहा है, मैं क्या करूँ। नैरेटर: व्हेन दिस विश ऑफ नेहा कम्स ट्रू। और नेहा की ये विश भी पूरी हो जाती है कि सन भी कल ना निकले। नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज़ बिहाइंड द क्लाउड्स। और मॉर्निंग में जब नेक्स्ट मॉर्निंग होती है तो सन भी वहाँ पे नहीं होता है, क्लाउड्स के पीछे होता है। सो नेहा स्नोर्स टिल शी हियर्स हर मदर वॉइस। फिर वो नेहा सोती ही रहती है जब तक उसकी मदर की आवाज़ ना हो। फिर मदर आती हैं और वो कहती हैं, वेकअप स्लीपी हेड, यू विल मिस दी बस। फिर वो कहती हैं, उठो जल्दी वरना तुम अपनी बस मिस कर दोगी। नेहा: ओ नो, वाई डज मदर हैव टू वेक मी अप। अब वो कहती है, ओ नो, अब मेरी मदर भी मुझे उठा रही हैं स्कूल बस के लिए।
स्कूल जाने के लिए। तो नैरेटर के बोलते हैं देयर इज़ नो एस्केप नाउ। नेहा गेट्स अप एंड गेट्स रेडी। कैन यू इमेजिन व्हाट हैपन्स द नेक्स्ट डे? नेहा वेक्स अप विद अ स्टार्ट। हर वॉच सेज इट इज़ 6 o'clock। शी कॉल्स आउट हर टू हर मदर। तो इस पैरा का ये मतलब है, अब वहाँ पे कोई एक्सपेक्ट नहीं था। नेहा गेट्स अप एंड गेट्स रेडी, और नेहा नेक्स्ट मॉर्निंग में उठ जाती है और रेडी हो जाती है। व्हाट हैपन्स टू दी नेक्स्ट डे? नेक्स्ट डे में क्या होता है? नेहा फिर जल्दी उठ जाती है और उसकी वॉच भी 6 o'clock पे हो रही होती है। शी कॉल्स आउट टू हर मदर, और वो अपनी मदर को बुलाने जाती है। तो नेहा कहती है माँ हु वोक मी अप टुडे। अब वो कहती है कि माँ मुझे आज कौन उठाएगा जल्दी? नैरेटर मदर स्माइल्स, मदर खुश होती हैं। मदर सेज हु एज यू ऑफ कोर्स। कौन उठाएगा? तुम ही तो उठोगी अपने आप। नेहा बट आई वॉज स्लीपिंग हाउ कुड आई। लेकिन नेहा कहती है लेकिन मैं तो सो रही हूँ, मैं कैसे उठाऊँगी? मदर नाउ टेल मी वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट वंस इन दी आफ्टरनून। उसकी मदर कहती है अब तुम बताओ मुझे कि तुम अपना लंच हर रोज़ क्यों खाती हो आफ्टरनून में? नेहा आई फील हंग्री, क्योंकि मुझे भूख लगती है। मदर वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट। मदर पूछती हैं कि तुम इतनी जल्दी 9 o'clock पे क्यों सो जाती हो? तो नेहा कहती है बिकॉज आई फील स्लीपी। तो नेहा कहती है कि मुझे तो नींद आ रही होती है इसलिए मैं सो जाती हूँ। मदर देयर इज़ ए क्लॉक इनसाइड यू विच टेल्स यू व्हेन टू ईट, व्हेन टू स्लीप एंड व्हेन टू वेक अप। और उस मदर कहती हैं कि तुम्हारे अंदर एक क्लॉक लगी है जो तुम्हें बताती है कि तुम्हें कब खाना खाना है, कब सोना है और कब जल्दी उठना है। नेहा ओ आई बेटर रश नाउ। तो कहती है ओ सॉरी, मुझे आज इस बार पता चला। आई डोंट वांट टू मिस दी बस, मुझे इस बार अपनी बस नहीं मिस करनी है। मदर कहती हैं रिलैक्स टुडे इज संडे। मदर कहती हैं आज तो संडे है, आज कोई बस नहीं आएगी, आज तुम्हें स्कूल नहीं जाना। नेहा कहती है ओ। तो ये जो चैप्टर है वो गिरजिया रानी अस्थाना ने बनाई है। ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ। हम अभी इसके एक्सरसाइजेस पे जाएंगे। थैंक यू।